दोस्तों एक आदमी जंगल में पेड़ काटने के लिए आता है। वो आदमी पेड़ पे कुल्हाड़ी मारने लगता है और 3-4 बार मारता है लेकिन पेड़ कटता ही नहीं है। तभी उस जंगल में एक और आदमी होता है जिसके पास ट्री कटर होता है जो कि आसानी से पेड़ काटता है। तभी यह हरामी एक एक करके सभी पेड़ को काट लेता है। ये आदमी को कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिर वह काटते काटते देखता है कि पेड़ बहुत कम कटा है, जिसके बाद वह फिर से काटने लगता है। वो आदमी आता है और उसके पीछे सेब खाने लगता है और बोलता है देखो मैं कितना जल्दी पेड़ काट लिया और तुमने अभी सभी पेड़ नहीं काटा है। ये आदमी इसके मेहनत पर हंसने लगता है। ये आदमी उससे ट्री कटर मांग लेता है। फिर जो इस आदमी के साथ होता है उसे देखकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। बट वो देखने से पहले 2+2 कितने होते हैं आंसर कमेंट कर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और ये आदमी उसे ट्री कटर दे देता है जिसके बाद वह उसका मुंडी ही उड़ा देता है। इसलिए दोस्तों बोलते हैं अपने काम से काम रखो, दूसरे का काम मत देखो।